अस्सलाम वालेकुम। ये गाड़ी है होंडा सिटी 2000 मॉडल। तो इसका मसला ये आ रहा है, गाड़ी चलते चलते बंद हो जाती है। स्टार्ट करके जैसे ही रेस देते हैं गाड़ी बंद हो जाती है। कभी कभी बिल्कुल सही भी चलती है और कभी कभी जैसे कि रेस देंगे गाड़ी बंद हो जाएगी। जैसे मैं स्टार्ट इसको करूँगा, चकले वगैरह आ रही है इसकी, ये स्टार्ट है, ये साथ ही बंद होगी। चकलेट आती है साथ ही बंद हो जाती है। ये दे, ये स्टार्ट की, ये बंद हो जाती है, साथ ही बंद हो जाती है। तो अब इसको चेक करते हैं क्या मसला है। कभी कभी बिल्कुल सही भी चलती है। इसके अंदर दो स्विच के करंट आते हैं हमारे। एक ये स्विच का करंट आएगा यहाँ से 2 नंबर तार पे, एक ये आएगा पहला करंट। ये दो हमारे स्विच के करंट आते हैं, दो ही इसके अंदर अर्थ हैं। करंट पे लगा, एक ये अर्थ है हमारा पहली तार और एक ये सेंटर वाली तार बनेगी अर्थ। ये हमारी करंट की है, ये हमारा आउटपुट सिग्नल है, ये हमारा आरपीएम का सिग्नल है, ये ब्लू तार। और इसके अंदर से ये ग्रीन वाली तार, ये हमारी आउटपुट है, ये इनपुट है। ये आउटपुट है, ये इनपुट है तार। ये जो डिस्ट्रीब्यूटर की करंट है सप्लाई, तो इसके अंदर से यार करंट लगा इधर। ये जो आरपीएम वाली तार है ना, इसके अंदर ये अर्थ नहीं आना चाहिए। ये देख रहे हो, ये आ रहा है डायरेक्ट, इसके अंदर ये अर्थ नहीं आना चाहिए। इसके अंदर अर्थ सिर्फ दो ही आने चाहिए, एक ये वाली तार और एक ये वाली तार। इसके अंदर भी हमारा डायरेक्ट अर्थ आ रहा है। अब इसको चेक करते हैं ये कहाँ से शॉर्ट है। ये हमारी तार जो बाय डिस्ट्रीब्यूटर से आ रही है, ये मीटर को जा रही है तार। ये हमारी डिस्ट्रीब्यूटर से जो आ रही करंट, ये कंप्यूटर को जा रहा है और ये मीटर को जा रहा है। तो अब इसको ये देखो, ये वही है जो हमारा मीटर, ये अर्थ हो रही है। तो ये मीटर वाली तार है जो मीटर को जा रही है, इसको अर्थ नहीं होना चाहिए। ये अर्थ है हमारा, ये जो आरपीएम वाली तार है इसके अंदर अर्थ नहीं आना चाहिए। ये वाली तार हमारी जा रही मीटर को, ये उतार दी हमने, ये अर्थ हमारा गायब हो गया। ये कंप्यूटर के अंदर जो सिग्नल जा रहा है ये अर्थ गायब हो गया। ये वाली तार हमारी मीटर को जा रही है। देखो, ये डिस्ट्रीब्यूटर से आ रही करंट और ये कंप्यूटर के अंदर भी सिग्नल जा रहा है, ये मीटर के अंदर सिग्नल जा रहा है। ये मीटर वाली साइड से ही शॉर्ट है, जिसकी वजह से ये डायरेक्ट हमारा अर्थ कर रहा है। ये हमने उतार दिया। अब इस तार के अंदर हमारा अर्थ गायब हो गया। ये मीटर से आ रही है, ये अर्थ गायब हो गया। माशाल्लाह, अब एक तार वो हमने उतार दी हुई है। ये हमारी गाड़ी स्टार्ट है, ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी स्टार्ट है। इसका मसला ये है कि इसका मीटर से ही शॉर्ट है वो तार, जिसकी वजह से वो गाड़ी स्टार्ट होते के साथ ही बंद हो जाती है। वो आरपीएम वाली तार के अंदर डायरेक्ट अर्थ जा रहा है, वो मीटर से जा रहा है, जिसकी वजह से वो गाड़ी बंद हो जाती है। अब वो तार उतारी है तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी स्टार्ट है। ये तार जो वायरिंग के अंदर से शॉर्ट थी, वायरिंग की हालत आप देख सकते हो। वायरिंग खोलनी पड़नी थी सारी, इसलिए कोई और ही ना काम डल जाए, इसलिए वायरिंग तो हमने खोली नहीं। ये जो सीधी मीटर तक जाती है ना तार, ये हमने तार डाली है मीटर तक। मार्शल ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी क्लियर है। इसका मसला ये है, ये वायर ही कहाँ से शॉर्ट है, ये सीधी मीटर को ही जाती है, जिसकी वजह से लाइट आ रही थी। ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी क्लियर है।